आज ये हमारे पास है थार की 16 पीस वाली एम्बुलेंस लाइट। वैसे 14 पीस आती थी, इसमें न्यू ट्रैक्टर आ गया है ये वुडन में, जो थार लिखा गेट पर लिखता है। और ये 5 डोर के लिए भी थार के लिए है, और जो 4 डोर में पीछे की शिफ्ट नहीं आती, जिसमें 4 डोर की पीछे की शिफ्ट मिल जाएगी एंड 5 डोर में भी लग जाएगी। तो इसमें आपको वारंटी के लिए भी दिक्कत नहीं आएगी। इस पर हमारे स्टिक पे मेंशन हो रखा है, बंद करिए एक बार, हमारी स्टिक पे मेंशन हो रखा है कुछ लाइट, तो आपको वारंटी के लिए भी दिक्कत नहीं आएगी हमारे पास।